कहाँ से सर आप? मोदी नगर गाजियाबाद। मोदी नगर गाजियाबाद। मैम पहले कब आई थी इन्हें दिखाने आप? हम आए थे 27 अगस्त में। 27 में। पैसे की वजह से आप वापस चले गए थे। और आज क्या तारीख होगी? आज 16 सितंबर हो गई है। 16 तारीख हो गई, करीब 20 दिन के मान के चलो। 20 दिन में वापस आए हैं अपने पैसे वैसे मिलते। अच्छा प्रॉब्लम है तो दोबारा दिखा देता हूँ, ठीक है जी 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 ठीक है जी। हाँ ये भी रहता है, ठीक है। अब 1 मिनट आप उठे। ये नहीं वहाँ पे मन की बैठो। ऐसे चल पाते हैं? ऐसे चल पाता हूँ। ऐसे नहीं, इससे तेज नहीं। नहीं मतलब बैठता हूँ तो बहुत धीरे धीरे तब बैठ पाता हूँ। इस तरह से इतना एक साथ नहीं बैठा जाता। बेटे झुका इतना जाता है, दर्द होने लगता है यहाँ से नीचे। देखिए जो भी मेरा न्यू पेशेंट हो जो ट्रीटमेंट लेने को है, इनकी वीडियो इनको देख के जाना। मैं ट्रीटमेंट दे रहा हूँ, थोड़ा इन्हें देख के जाना, ठीक है। कि इन्हें कितना लाभ मिलता है, कितना ठीक होते हैं, कितना ठीक नहीं होते, इन्हें देख के जाना। नहीं बेटे पापा सुई लगेगी। देखिए मैम ये कूदेंगे, भागेंगे, दौड़ेंगे, वजन उठाएंगे। जो तुम्हारा चेहरा है, अब चेहरे को उदास को खत्म करो, ठीक है, ठीक है। आप खुश हो जाओ, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, परेशान होने की जरूरत नहीं। एक नंबर अभी ट्रायल चल रहा है। ये थोड़ा नया भी चल रहा है ना। रिलैक्स छोड़ो, बिल्कुल रिलैक्स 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 रिलैक्स। ये भी 32 है। ठीक है थोड़ा एक बार उल्टे उल्टे चल तेज तेज उड़ा बैठे करो, जल्दी जल्दी फटाफट तेजी से तेज तेज करो। जैसे जवान बच्चे करते हो, जवान ही है तुम, कौन सा उठे हो? हाँ अभी से उठा के देखना जरा, ठीक है। कितने महीने उठाया है? पहले मेरे बैग में रहता था, करीब 1 साल रहा। 1 साल रहा। उसके बाद जो है 4-5 महीने नीचे था पूरे। इससे ज्यादा परेशानी न उठ पा रहे, ना चल पा रहे। या तुम्हारी वाइफ को और थोड़ी सी संभाल। क्या आगे जब स्पीड बढ़ा दो जल्दी चलोगे। तेज उठावट करो, तेज उठावट करो, करो तेज तेज इन्हें अंदर लेकर नहीं चलिए जा रहा। ये वही पेशेंट है, झुक के और दिखा दो। उन्हें बुला के लाओ, तुम्हारे सामने की बात है। अब पहले नहीं बैठ पाती है, बुला के लाओ। हाँ आराम है, बताइए। बहुत ज्यादा आराम है, पेन बहुत कम है, ना के बराबर है। चल भी ठीक रहा हूँ और झुक भी रहा हूँ। आप 20 दिन पहले आए थे? हाँ 20 दिन पहले आए चले गए थे। कोई पैसों की प्रॉब्लम से या पैसे ज्यादा दिखाई दिए होंगे जैसे? नहीं, ये था कि मतलब हम पैसे लेकर नहीं आए थे। अच्छा। और फिर इतना हिसाब भी नहीं था। फिर अब 20 दिन में जैसे भी करके लाए हैं वो लेकर आए। आप फुट बैठ कर देखो, आप उठ रहा हूँ, आराम से बैठ। अभी झुक के और दिखा दो। पूछो कहीं कोई प्रॉब्लम लग रही है ना? नहीं मुझे खुद दिख रही है, पूछने की जरूरत हंसी आ गई ना तो कैसी गई जैसे तुम रोई अब नहीं है। मैं कह रहा कोई रोने की तुम्हें जरूरत नहीं है। आप कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। जरा भाई इन्हें उठाना, ये थोड़े भारी है, उठाओ एक बार उठा के देखो। बहन कितने दिन में उठा रहे हैं? इसको भी नहीं ले पाते थे। इधर आ बेटा, पापा की गोद में आ जाओ। तो मैंने इसको ले लिया है आराम से, तो मैंने इसको आराम से उठा लिया है। अच्छा लगा? ये बहुत ज्यादा लेने के लिए कहती थी, मैं इसे ले नहीं पाता था। नहीं ले पाओगे, खड़े नहीं हो पाओगे। याद रहे कोई खड़े का काम होगा या कहीं चेयर नहीं मिली तो आपकी ये समझ लो कमर खराब। मुझसे चेयर पे भी नहीं बैठा जा रहा था अब काफी दिनों से। अब ठीक है। हाँ। अच्छा ये बताइए मैम, और दूसरे इलाज ले सकती हैं?
बिल्कुल सभी ले सकते हैं। सर आप बताएं हम तो लास्ट जिसको कोई भी इस तरह की प्रॉब्लम है वो इलाज ले सकता है यहाँ पर। कहाँ से आप? मोदी नगर गाजियाबाद। मोदी नगर गाजियाबाद। अच्छा, आपने इलाज कहाँ कहाँ कराया था? मैंने मोदी नगर में कराया था, मेरठ में कराया था, हाथरस में भी कराया था। अच्छा, कहीं कोई आराम नहीं? कोई आराम नहीं कुछ थोड़ा बहुत आराम मिलता है, वो दवा खाते रहते हो? दवाइयों से भी कोई आराम नहीं मिलता था। दर्द के इंजेक्शन भी लेते दर्द थे। के इंजेक्शन लगे थे। और ये देखिए उनसे 1% जो भी टैबलेट आराम खाई नहीं जाती है वो मैंने 2-2 टैबलेट एक साथ ली हैं और 2-2 घंटे के अंतर से अंतर से। 10-10 टैबलेट खाई हैं, फिर भी कुछ नहीं हुआ। डॉक्टर ने जो सलाह से खाई, उन्होंने ये लगाया कि किडनी फेल हो जाएंगे। बस डॉक्टर ने तो ये था कि मतलब दे दी टाइम थी। से दी थी उन्होंने तो उन्होंने कि तो हाँ टाइम इतने से दी इतने अब दर्द ज्यादा था। 1 मई से इतना दर्द था कि बिल्कुल भी नहीं उठा जा रहा। ऑपरेशन की तो नहीं बताया था? नहीं, ऑपरेशन का ऑपरेशन तो किसी ने नहीं नहीं बताया बताया था। क्योंकि लंबे समय डॉक्टर चेंज कर दिए ना, अगर ये डॉक्टर से ट्रीटमेंट लेते रहे तो वो ऑपरेशन का देते हैं। क्योंकि इन्होंने डॉक्टर चेंज करे ना, उस चक्कर में ऑपरेशन नहीं मिला किसी ने। पहले दवा खाते रहो, उसके बाद बताएंगे। और आप खुश रहे, वजन उठाए, दौड़े बिल्कुल। आप लोग खुश हैं? बिल्कुल हैं? ऐसा तो नहीं है हम पैसा बेकार जाता नहीं, है? नहीं। देखिए, हम पैसा देते हैं मगर एक बार में ही मांगते, इसलिए मांगते हैं अगर आपको हमें मतलब शॉर्ट करके आपके जैसे मन में शक है कि मैं ठीक होंगी या ये ठीक होंगे नहीं वाकई में यही तो होता वो है। पेशेंट लेट होता है। दीदी मैं साफ साफ वीडियो के माध्यम से बताता हूँ। जैसे मतलब 100 पेशेंट आए हैं, तो 100 में 10 पेशेंट ऐसे होते हैं, 5 पेशेंट या 2 पेशेंट ऐसे कि पहले ये देखते हैं कि मुझे आराम मिले। ये भी कहते हैं, कुछ कहते हैं कि गारंटी ले लो, तो गारंटी की तो हमने लिख रखी है, आपने भी देखा होगा। बिल्कुल। और हम ये भी कहते थे 2 दिन में ट्रीटमेंट लेने वाले आशा लेके हमारे पास आए, तो ये भी लिख रखा है कि आपकी बॉडी पे डिपेंड करता है कि आप 1 दिन में ही ठीक हो सकते हैं आपके। और सारा ये सिस्टम जो है सारा हमारे भाई इलाज बहुत है बॉडी का। कोई भी बीमारी हो बॉडी में, चाहे देखिए अर्थराइटिस की बैठियों गठिया की, इन्हें भी हमने ठीक करा। देखो आप किसी उम्र हाँ इन्हें नया जीवन मिला है। मगर सिर्फ इसमें विश्वास और इलाज भरपूर है हमारे पास। और सिर्फ आदमी को अगर विश्वास नहीं है तो आदमी पैसे नहीं जमा करेगा। अब वो पेशेंट है, उनके डॉक्टर ने बता दिया कि लीगामेंट टूट गए। जब लीगामेंट टूट गए तो हाथ नहीं लगाने दे रहे घुटनों से, तो लंबे समय तक लेते रहो इलाज, हमारे ऊपर कह रहे घुटने फिर भी ठीक होंगे आपको। तो उन्हें उनका विश्वास जीतना है पहले, उनके दिमाग में से ये निकालना है कि मेरे लीगामेंट खराब है। दवाई का असर जब ही होता है जब हम ये सोच के खाएं कि वो हमें फायदा करे। जी जी जी, उनके दिमाग में ये डॉक्टर ने सेट कर रखा है कि मतलब प्रॉब्लम है लीगामेंट आराम से मैंने समझा कि आप इलाज आराम से लें, आप खुश रहें। और कोई भी परेशानी है उसके लिए हमें